यार, जब भी 2 दिन की छुट्टी के बाद फ़्लाइट पे जाना हो ना, तो हालत ऐसी हो जाती है कि पूछो मत। मेरा था 2 डे गोल्डन ऑफ और उसके बाद मेरी अर्ली मॉर्निंग की फ़्लाइट थी। अर्ली मॉर्निंग यानी कि 5 बजे की रिपोर्टिंग थी। और यार उसके लिए मैंने सोचा था कि मैं थोड़ा जल्दी सो जाऊँगी, लेकिन वही बात हुई। 1 घंटा सोने के बाद सर में इतना दर्द हुआ, नींद ही नहीं आई। अपने लिए सूप बनाया, पिया और ऐसी भटकी हुई आत्मा की तरह मैं बेड पे पड़ी रही। मुझे नींद ही नहीं आई यार, मॉर्निंग तक मेरा अलार्म बज गया और मुझे उठ के फ़्लाइट के लिए रेडी होना पड़ा। मतलब इतना चिड़चिड़ा हो गया था ना मेरा दिमाग, और मेरे को गुस्सा आ रहा था कि यार मुझे नींद क्यों नहीं आ रही है। यही है यार प्रॉब्लम। आपका और शिफ्ट की वजह से ना आपका स्लीपिंग पैटर्न बहुत डिस्टर्ब हो जाता है। बट क्या कर सकते हैं, फ़्लाइट पे तो जाना है। थैंकफुली एक ही सेक्टर है। सी यू सून, बाय।